قال الله تبارك وتعالى في سورة الحج أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولكل أمة وجعلنا منسكا ليذكر اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا برادران اسلام پردہ نشین خواتین ملت اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اسلام کی دو عیدوں میں سے دوسری عید عید الاضحیٰ ہم منانے جا رہے ہیں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب کائنات ہمیں اطمینان و سکون کی عید نصیب فرما اور ہماری عبادت و بندگیوں کو قبول فرما اور حاجیوں کے ارکان و مناسق کو قبول فرما آمین یا رب العالمین حاضرین آئیے اسی مناسبت سے ہم معلوم کرتے ہیں کہ قربانی کی تاریخ کیا ہے اہمیت کیا ہے اور قربانی سے متعلق چند احکام و مسائل اور عید کے تعلق سے چند احکام و مسائل یہ وقت کا تقاضا ہے حاضرین ابھی میں نے آپ کے سامنے سورۃ الحج کی آیت نمبر 34 پڑھی ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس آیت میں قربانی کی تاریخ قربانی کی اہمیت اور قربانی کے احکام اور مسائل کو بہت ہی مختصر انداز میں بیان فرمایا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكَا ہر امت کے لیے ہم نے قربانی کا طریقہ رکھا ہے یہ قربانی کی تاریخ ہے وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكَا ہر امت کے لیے ہم نے قربانی کا طریقہ رکھا ہے ہر امت کے پاس ہر قوم کے پاس ہر مذہب کے پاس قربانی کا طریقہ ہے صرف دین اسلام کو خامہ خامی بدنام کرنا اعتراض کرنا غلط ہے دیگر مذاہب کے پاس بھی قربانی کا تصور ہے ان کے مذہبی کتابوں میں بھی ہیں اور بلیدان کے نام سے بھینٹ چڑھانے کے نام سے باقاعدہ سب تصور پائے جاتے ہیں اور ہر مذہب میں اس کا تصور پایا جاتا ہے حاضرین اللہ تعالیٰ نے ایک جملے میں بیان فرما دیا وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا ہر امت میں قربانی کا تصور پایا جاتا ہے کیوں یہ قربانی کرنا ہے لِيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْعَنْعَامِ تاکہ اللہ تعالیٰ کے نام کا ذکر کیا جائے اللہ کے نام پہ قربانی کرو تقوی اور پرہیزگاری کے ساتھ قربانی کرو تقوی بہت ضروری ہے ریاکاری دکھاوے سے بچ جاؤ اللہ کا ذکر کرنے کے لیے اللہ کے نام پر ذبح کیا کرو لیذکر اسم اللہ علی ما رزقہم من بہیمۃ الانعام اور کیا ذبح کرنا وہ بھی اللہ نے فرمایا کہ اللہ نے تمہیں روزی روٹی کے طور پر جو بہیمۃ الانعام دیا ہے یعنی پالتو جانور بیسٹ آف کیٹل جس کو کہا جاتا ہے ان میں سے جن کو کھایا جاتا ہے اور شریعت نے ان کو کہا ہے کہ یہ پالتو جانور ہیں یہ بیسٹ آف کیٹل ہیں اور یہ بہیمۃ الانعام میں سے ہیں ان میں سے تم ذبح کرو اور فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهُ وَاحِد تمہارا رب رب واحد ہے قربانی اللہ کے لیے کیا کرو فَلَهُ أَسْلِمُ اللہ کے لیے تم مسلمان ہو جاؤ اور مسلمان کب ہوتا ہے ابراہیم علیہ السلام کے واقعے کو یاد کریں جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کنپٹی کے بل لٹا دیا ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گئے تب اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ صافات آیت نمبر 103-10 تک پڑھیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَلَمَّا أَسْلَمَ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ جب کنپٹی کے بل لٹا دیئے تو اس وقت یہ دونوں باپ بیٹے مسلمان ہوئی اللہ اکبر یہ مسلمانیت ہے میرے بھائیو گزشتہ جمعہ آپ اس تعلق سے چند باتیں معلوم کیے ہیں فَلَهُ أَسْلِمُ وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ
अल्लाह ताला की इताअत व फरमाबरदारी करने वाले, अल्लाह के लिए सब्र व तहम्मुल करने वाले, अल्लाह के नाम पर काम करने वाले अल्लाह वालों को खुशखबरी सुना दिया करो। हाजरीन, कुर्बानी की तारीख क्या है, आइए सबसे पहले मालूम करते हैं। अल्लाह ने यहां मुख्तसर फरमाया कि हर कौम में कुर्बानी का तसव्वुर है। अगर हम कुरान का मुताला करते हैं, सबसे पहली कुर्बानी जो हमें मिलती है इंसानी तारीख में, ह्यूमन हिस्ट्री में, इंसानी तारीख में, इस्लामी तारीख नहीं, इंसानी तारीख में सबसे पहले कुर्बानी जो मिलती है, दुनिया के पहले इंसान आदम अलैहिस्सलाम की दो शुरू के औलाद हाबिल और काबिल की कुर्बानी है। हाबिल और काबिल की कुर्बानी का तसव्वुर है। अल्लाह तबरक तआला ने सूरतुल माईदा आयत नंबर 27 में फरमाया के हाबिल और काबिल की कुर्बानी के ताल्लुक से अल्लाह ताला ने नबी को फरमाया कि तुम वतलु अलैहिम नबी इब्ने आदम बिल हक, आए नबी आप आदम अलैहिस्सलाम की दो औलाद के वाकिए को जो बरहक वाकिया हैं इनको पढ़ के सुना दीजिए। वतलु अलैहिम नबी इब्ने आदम बिल हक इद करबा कुर्बाना, जब दोनों ने कुर्बानी पेश की, कुर्बानी का लफ्ज के साथ है इद करबा कुर्बाना, जब दोनों ने कुर्बानी पेश की फतुकुब्बिला मिन अहदिहिमा वलम यतकब्बल मिन अल आखर, एक की कुर्बानी कबूल हो गई दूसरे की कुर्बानी कबूल नहीं हुई। दूसरे की कुर्बानी कबूल इसलिए नहीं हुई क्योंकि उसके पास तकवा नहीं था। आगे वो आकर क्या कहा, लअक्तुलन्नक, मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा, मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा, कत्ल की धमकी दे दी। क्यों, तुम्हारी कुर्बानी कबूल हुई इसलिए और मेरी कुर्बानी कबूल नहीं हुई इसलिए हसद की आग में जल के भाई ने भाई को कत्ल की धमकी दे दी। याद रखो, यहां पर अब सोचने की बात यह है, कसूर किसका है? क्या जिसकी कुर्बानी कबूल हुई कसूर उसका है या जिसकी कुर्बानी कबूल नहीं हुई कसूर उसका है? अगर तुम्हारी कुर्बानी कबूल नहीं हुई है, अल्लाह ने तुम्हें कबूल नहीं किया है, अपना जायजा लिया करो, तुम्हें अपनी कोताही पे निगाह रखना चाहिए। या और बात है कि सामने वाले की कुर्बानी कबूल हुई उनके औसाफ को अपनाया करो। अगर सूरज की रोशनी में चमगादड़ को नजर नहीं आ रहा है, कसूर सूरज की रोशनी का नहीं है, चमगादड़ के आंखों का है। कोता चश्म, तुम अपने चश्म में अपनी आंखों में गिरेबान में झांक कर देखो। यह नहीं है कि इसकी कुर्बानी कबूल हुई है कसूर हो गया इसका, इसने अच्छा काम किया कसूर हो गया इसका, नहीं, तुम्हारी कुर्बानी क्यों कबूल नहीं हुई है यह देखना है। लेकिन यह अजीब तमाशा है, हर जालिम का यही तरीका होता है, यही शेवा होता है कि वह अपने गिरेबान में नहीं झांकता है कि क्यों अल्लाह ने कबूल नहीं किया। काबिल ने भी यही किया है, अपने गिरेबान में झांका नहीं है कि क्यों मेरी कुर्बानी कबूल नहीं हुई। उसने कहा तेरी कबूल हुई मैं कत्ल करूंगा। अरे कबूल हुई तो अच्छी बात है ना, तू भी सोच ले कि उसकी क्यों कबूल हुई है। आगे अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नम यतकब्बल अल्लाहु मिनल मुत्तकीन, अल्लाह ताला मुत्तकियों से कबूल करता है। तक्वा और परहेजगारी अंदर ला लिया करो, तक्वे की वजह से अल्लाह कबूल फरमाता है। और यही बात अल्लाह ताला ने कुर्बानी के ताल्लुक से फरमाया। अल्लाह ताला ने सूरह हज में ही आगे फरमाया लयनालल्लाहा लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकि यनालुहु तक्वा, अल्लाह ताला को तुम्हारे कुर्बानी के गोश्त का खून गोश्त पोस्त नहीं पहुंचता है। अल्लाह को जो चीज मतलूब है वो है तक्वा। वलाकि यनालुहु तक्वा मिनकुम, तक्वा चाहिए, तक्वा पैदा किया करो। तक्वा यही हर इबादत का मकसद है। रमजान के रोजों के ताल्लुक से भी फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। कुर्बानी हज के ताल्लुक से अल्लाह ताला ने फरमाया ज़ालिका वमन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फइन्नहा मिन तक्वल क़ुलूब, ये दिलों के तक्वे की बात है। हज हो, उमरा हो, कुर्बानी हो, रोजा हो, सदकात हो, खैरात हो, नमाज हो, रोजा हो, सबका मकसद है हुसूल तक्वा। हुसूल तक्वा, तक्वा हासिल हो जाए ये बहुत बड़ी बात है। इन्नमा यतकब्बल अल्लाहु मिनल मुत्तकीन, अल्लाह ताला मुत्तकियों से कबूल करता है। हाजरीन, ये दुनिया की पहली कुर्बानी, दुनिया की ये पहली कुर्बानी है। उसके बाद अल्लाह ताला ने सबसे अजीम कुर्बानी
का तस्किरा फरमाया इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का जिक्र करके अल्लाह ताला ने सूरह सफ़ात की आयत नंबर 103 से 110 तक फरमाया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम फलम्मा अस्लमा वतल्लाहु लिलजबीन, जब बाप बेटे दोनों मुसलमान हुए और मुसलमान यानी अपने तन मन धन को अल्लाह ताला के लिए लुटा दिया, अपने महबूब तरीन चीजों को अल्लाह के लिए कुर्बान कर दिया है, अल्लाह ने जब जब कहा अस्लिम तो तस्लीम और रजा के पैकर बन गए हैं, जब जब अल्लाह ताला ने कहा कि कुर्बानी पेश करो हर वक्त करने के लिए तैयार हो गए, जब जब अल्लाह ताला ने आजमाया है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत ही है कुर्बानी ईसार, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब जब अल्लाह ताला ने कहा असलिम तस्लीम और रजा के पैकर है, हर तरह की कुर्बानियों का पैकर है, हर तरह की आजमाइशों से खड़ा उतरने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है, उसके बाद अल्लाह ने कहा तब मुसलमान होता है कोई। लिटा दिए, चाकू चलाना शुरू किए, अल्लाह ताला ने कहा कि हमने आवाज दी नादैना या इब्राहिम, हमने आवाज दिया इब्राहिम قد صدقت الرؤيا, तुमने अपने ख्वाब को सही करके दिखाया है, قد صدقت الرؤيا, तुमने अपने ख्वाब को सच्चा करके दिखाया है, हमें तुम्हारी तस्दीक चाहिए था लिहाजा तुम अब ज़बा मत करो, وفديناه بذبح عظيم, हमने एक बहुत बड़ी कुर्बानी के बदले में इस्माइल को फिदिये में ले लिया है, وتركنا عليه في الآخرين, और हमने दुनिया वालों से कहा कि इसी पे तुमको छोड़ा है, इब्राहिम की मिल्लत को याद करते हुए कुर्बानी किया करो, अब ये मिल्लत इब्राहिमी और सुन्नत मोहम्मदी है, अभी सिलसिला चले आ रहा है, और अल्लाह ने फरमाया हर कौम में कुर्बानी है। हाजरीन, ये कुर्बानी की तारीख है। कुर्बानी की अहमियत क्या है, कुर्बानी की पर्टिकुलर कुर्बानी की फजीलत के ताल्लुक से कोई हदीस सही सनद से साबित नहीं है। कुर्बानी की फजीलत के बारे में पर्टिकुलर के कुर्बानी जैसे बहुत सारी ज़ईफ बेबुनियाद मौजू रिवायतें हैं, कुर्बानी का जानवर बहुत फरबा मोटा करो, ज़म्मिनु दहायाकुम फ़इन्नहा मतायाकुम अलस्सिरात, ये पुल सिरात पे तुम्हारे लिए सवारी का काम देंगे, ये मौजू फैब्रिकेटेड है, और हर हर बाल के बदले में खुर के बदले में सवाब मिलेगा, ये भी याद रखो ज़ईफ रिवायतें हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि इब्ने अब्बास इब्ने उमर से पूछा गया कि प्यार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से, कुर्बानी के मसनूनियत के ताल्लुक से, तो उन्होंने कहा दहन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मुस्लिमून, प्यार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में 10 साल रहे और 10 साल भी आपने कुर्बानी किया और मुसलमान भी कुर्बानी करते रहे, ये सबसे बड़ी अहमियत और फजीलत की बात है कि नबी ने 1 साल भी कुर्बानी को छोड़ा नहीं है। ये सबसे बड़ी बात है कि कुर्बानी एक बहुत बेहतरीन अमल है, इबादत है, लिहाजा कुर्बानी की अहमियत को आप समझें कि अल्लाह ताला ने रहते दुनिया के लिए पैगाम दे दिया है। हाजरीन, कुर्बानी की अहमियत, कुर्बानी की फजीलत, ये आपके सामने मुख्तसर मैंने रख दी है। अब आइए कुर्बानी से मुताल्लिक चंद अहकाम और मसाइल हम मालूम करते हैं कि कुर्बानी के अहकाम और मसाइल क्या क्या हैं, खास तौर से चंद मुतफर्रिकात मसाइल जिनको बहुत ज्यादा आमतौर से पूछा जाता है और आमतौर से लोगों के दिमाग में ये बातें आती है। आइए कुर्बानी के मसले में सबसे पहले इखलास लिल्लाहियत के साथ, तकवे के साथ, रियाकारी से बच के, परहेज गुरेज करके, जानवरों के नुमाइश और शो अफ ना हो बल्कि अल्लाह के खातिर कुर्बानी करे इखलास नीयत के साथ। कुर्बानी के जानवर में आयब नहीं होना चाहिए, बेआयब जानवर होना चाहिए। आयब क्या क्या है, शरीयत की निगाह में आयब क्या क्या है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अरबाउन ला तजूज़ फिल अदुहिया, 4 तरह के जानवर कुर्बानी में जायज नहीं है। कहा कि देखो इतना लंगड़ा है चल नहीं सकता है, या अंधा है काना है देख नहीं सकता है, इतना ज्यादा कमजोर है कि गोश्ती जिस्म नहीं है, और इतना ज्यादा बीमार है कि वो सकत और ताकत ही नहीं रखते हैं, ऐसे जानवर अल्लाह के पास काबिले कबूल नहीं है। इन्नल्लाह तय्यिब ला यक़बलु इल्ला तय्यिबा, अल्लाह पाकीजा है पाकीजा चीजों को कबूल फरमाता है। बीमार लागर ऐसे जानवरों के बारे में नबी ने फरमाया बीमार जानवरों पर सवारी मत करो और बीमार जानवरों का गोश्त भी मत खाया करो और बीमार जानवरों को तंदुरुस्त जानवरों के पास लेकर ना आओ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत देखो, अल्लाह अकबर, रहीमाना करीमाना मुशफिकाना तरीका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है।
قربانی کے جانوروں کے آیت کے تعلق سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کہتے تھے کہ جانور کی آنکھ اور کان اچھی طرح سے دیکھ لینا. پھر اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الادبا, یعنی وہ جانور جس کی سینگ ٹوٹی ہوئی ہے وہ بھی جان جائز نہیں ہے. ایک ہوتا کہ سینگ تھوڑا بہت گھس گیا ہے یا اس کو تھوڑا ٹرم کیا گیا ہے, یہ عیب نہیں ہے, یہ عیب نہیں ہے. یعنی جس کو دیکھ کر لگے کہ بھائی عیب ہیں عیب ہیں تو یہ عیب ہیں, تھوڑی بہت سنگ ٹوٹ گئی ہیں, یا کہیں آتے آتے آپ نے خرید لیا ہے. جانور خریدنے کے بعد چاہے کتنا بڑا عیب نکل جائے وہ ذبح کرنا جائز ہے. ایک صحابی جانور خرید کے لا رہے تھے قربانی کے لیے, راستے میں ایک بھیڑیا نے حملہ کر کے اس کو نقصان پہنچا دیا. نبی نے کہا کوئی بات نہیں, اس کو ذبح کرو. آپ نے خریدا, خریدنے کے بعد اوپر سے گر کے ٹانگ ٹوٹ گئی ہے, کچھ بھی ہو گیا ہے, یا سنگ توڑ لیا ہے, تو کوئی مسئلہ نہیں, وہ قربانی میں جائز ہے. جان بوجھ کے ہم عیب دار جانور خریدیں گے نہیں, خریدنے کے بعد عیب نکلا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور عیب وہ ہے جو کھل کے نظر آئے, دکھے, تھوڑا بہت کچھ ٹوٹا ہوا ہے, کہیں کوئی مسئلہ ہے جو عیب کے طور پر دکھ نہیں رہا ہے. کبھی کیا کرتے ہیں جانوروں کو پنچنگ کرنے کے کان میں کیا کرتے ہیں, اسٹپل کرتے ہیں یا کوئی چیز ڈالتے ہیں یا ناک میں نتنی ڈالتے, یہ عیب نہیں ہے. اگر سوراخ تھوڑا بہت ہے یہ عیب نہیں ہے, یاد رکھو. ایسے عیب نہیں, اس طرح کے جانوروں کا ذبح کرنا جائز ہے. حاضرین, قربانی کے بے عیب جانور کو قربانی میں پیش کرنا چاہیے. پھر ساتھ ہی ساتھ قربان کرتے وقت آپ کو چاہیے کہ اللہ کے نام پہ قربان کریں. جو دعا ہے وہ دعا آپ پڑھیں, بہتر یہی ہے کہ کمپلیٹ دعا پڑھیں. کمپلیٹ دعا نہیں پڑھ سکتے ہیں تو آپ کم سے کم بسم اللہ اللہ اکبر, اللہم تقبل منی ومن اہل بیتی, اب اتنا بھی نہیں کہہ سکتے ہو, کم سے کم بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر اپنے طرف سے نیت کر لیں. دل کی نیت کافی ہے, بسم اللہ اللہ اکبر کمپلیٹ پڑھیں بہتر ہے. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ و بذلک امرت انا اول المسلمین, یہ پورا پڑھیں. پھر اس کے بعد اللہم تقبل, یہ ساری چیزیں پڑھیں. دعاؤں کی کتابیں موجود ہیں, بہتر ہیں, افضل ہیں. اور نام لیں, اگر سات لوگ حصے دار ہیں, حصے کے تعلق سے بھی مسئلہ میں آزاد کروں گا انشاءاللہ, تو ساتوں کا نام لے. نہیں ہے کوئی اور ذبح کر رہا, سب کی نیتوں کو اللہ تعالیٰ دیکھنے والا ہے, اللہ تعالیٰ قبول کر لے گا. ایک مسئلہ آتا ہے, کیا قربانی پہلی دفعہ جو کر رہا ہے وہ نبی کی طرف سے دینا چاہیے؟ ایک بہت مشہور بار بار سوال کیا جاتا ہے, زندگی میں پہلی بار کوئی قربانی کر رہا ہے, یہ پہلی بار بھی نہیں, چلو نبی سے محبت کا تقاضا ہے, ہم نبی کے نام سے نبی کی طرف سے قربانی کرتے ہیں. ایک تو ہوتا اللہ کے نام پر قربانی کرنا ہے کسی انسان کی طرف سے, اگر آپ نبی کے نام پر کر رہے ہیں تو یہ شرک ہو جائے گا. ہاں نبی کی طرف سے کر رہے ہو تو نبی کو آپ کے نیکیوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے, نبی کی سنت ہے, آپ عمل کرو گے نبی کو خود بخود ثواب ملے گا, نبی کو خود بخود ثواب ملے گا. اور ایسا آپ سے زیادہ محبت کرتے تھے صحابہ اکرام کیسا کرنا ثابت نہیں ہے. دوسرا مسئلہ یہ آتا ہے, کیا میت کی طرف سے قربانی جائز ہے؟ مرے ہوئے رشتہ دار و اقارب ہیں, کیا ان کی طرف سے قربانی کر سکتے ہیں؟ ہمارے رشتہ دار اقارب انتقال فرما گئے ان کی طرف سے, تو یاد رکھیے مستقلاً اصلاً بنیادی طور پر کسی میت کی طرف سے قربانی کرنا درست نہیں ہے. اصلاً مستقلاً مستقل طور پر, یعنی جانور اپنے لایا اور ایک مرے ہوئے آدمی کے نام سے کہ ان کی طرف سے اللہ قبول فرما لے, یہ درست نہیں ہے. البتہ گھر کے جو زندہ افراد ہیں ان میں سے کسی کا نام لے, اللہ اس کو عبداللہ کی طرف سے اور عبداللہ کے گھر والے زندہ مردہ سب کی طرف سے قبول کر لے, یہ جائز ہے. یہ یعنی ضمناً شامل کر لینا, اصلاً نہیں ضمناً شامل کر لینا, یعنی مینلی نہیں کہنا ہے, آپ ان کو ان کے انڈر میں شامل کر لیا کرو, یہ درست ہے. بعض اہل علم کہتے ہیں اگر آپ میت کی طرف سے قربانی کر رہے ہو وہ صدقہ ہے, تو سارے کے سارے تو آپ قربانی کی نیت سے نہیں صدقے کی نیت سے کبھی بھی دے دیجئے. میت کی طرف سے صدقہ کیا جا سکتا ہے؟ صدقہ کبھی بھی دے دیجئے, خود نہیں کھانا, مالداروں کو نہیں کھلانا, صدقہ صرف غریب مسکین کا, محتاجوں کا حق ہے, ان کو دے دینا ہے. اگر آپ صدقے کی نیت سے قربانی کے موقع پر کر رہے تو کرو, لیکن قربانی کی نیت سے ان کی طرف سے یہ درست نہیں ہے.
इस सिलसिले में जो लोग कहते हैं कि जायज हैं, वो दलील पेश करते दो दलील, एक दलील जो ज़ईफ़ है और एक दलील जो कयास है, दोनों दुरुस्त नहीं है। एक दलील जो ज़ईफ़ है वो है हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से मशहूर है कि उन्होंने कहा कि मैं हर साल दो कुर्बानी करता हूं, एक नबी की तरफ से एक मेरी तरफ से, क्योंकि नबी मुझे वसीयत करके गए वफात से पहले कि तुम हर साल मेरी तरफ से कुर्बानी करना, सो मैं नबी की वसीयत को पूरा करता हूं। पहली बात, रिवायत ज़ईफ है, ज़ईफ हदीस काबिले हुज्जत नहीं हो सकती है। दूसरी बात, अगर सही भी हो जाए तो अगर कोई मरने से पहले वसीयत करके गया उसकी वसीयत को पूरा करना है, ये आम इजाजत नहीं है, आम इजाजत नहीं है। पहली बात ये ज़ईफ है। दूसरी चीज जो सही है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सही मुस्लिम अबू दाऊद तिर्मिजी की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बकरा ज़बा की और ज़बा करने के बाद आपने फरमाया अल्लाह ताला तो इसको कबूल कर ले मेरी तरफ से, वो अम्मल लम युदहि मिन उम्मती, और मेरी उम्मत की तरफ से जो कुर्बानी नहीं की अल्लाह तो उनकी तरफ से कबूल कर ले। अब कहते नबी की उम्मती में से जो वफात पा गए वो भी हैं, जो वफात नहीं पाए वो भी हैं, तो जो कुर्बानी नहीं किए मेरी उम्मत में से उनकी तरफ से कबूल कर ले। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा मुर्दा सबकी तरफ से किए हैं। याद रखो, मुफस्सरीन लिखते, मुहद्दिसीन लिखते हैं कि ये नबी के साथ खास हैं, नबी के साथ खास है, दूसरों के लिए नहीं है ये। हाँ, आप कैसे कहोगे, आप एक बकरा लाए, अल्लाह तो इसको मेरी तरफ से, मेरे घर वाले और मेरी उम्मती की तरफ से, आपकी उम्मत है, आप नबी हो, नहीं है ना, तो ये नबी के लिए खास है, उम्मती का लफ्ज है, आपके लिए हमारे लिए नहीं है। और दूसरी बात, अहले इल्म ने लिखा है कि नबी ने कहा मेरी उम्मत में से जो कुर्बानी नहीं किए, कुर्बानी मुर्दा करते हैं कि जिंदा करते हैं, मतलब जो इस साल जिंदा है कुर्बानी करने की ताकत नहीं रखे अल्लाह तो उनकी तरफ से कबूल कर ले, है ना, आइंदा साल के लिए नहीं है, पिछले साल के लिए भी नहीं है, जो वफात पा गए उनके लिए इस्तदलाल सही नहीं है। यह हुआ मैयत की तरफ से कुर्बानी की बात है। और इसी जिम्न में नबी का भी इंतकाल हो गया है तो जाहिर सी बात है मरे हुए अफराद की तरफ से कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। अब एक मसला है कुर्बानी में हिस्सा लेना, कुर्बानी में शराकत दारी, ये जो से पहले कहा जाता था, अल्लाह तबरक ताला जज़ाए खैर अता फरमाए फदीलतु शेख अब्दुल हसीब उमरी मदनी हफिदाहुल्ला को, शेख ने, हम बाबांगे दोहल कहते हैं और मेंबरे रसूल पर कहते हैं कि शेख का एहसान है हम सब पर, क्योंकि शेख ने सबसे पहले ये ताकीक बताई है। इससे पहले लोग कहते थे कि सफर के अलावा कहीं भी हजर में कुर्बानी में हिस्सा लेना नहीं है, दलील नहीं दे सकते हैं। शेख ने बड़ी अर्करसी के साथ दलाइल पेश किए, दंदा ने शिकन जवाब दिए हैं, बाकायदा मौजूद हैं, बाकायदा दलाइल, यानी सफर और हज, सफर के अलावा भी, सुलह हुदैबिया हो, हज के सफर हो, उम्रे के सफर हो, सफर के अलावा भी बाकायदा दलाइल मौजूद हैं। सारी बातें कहने के लिए वक्त ना काफी है, मैं आपके सामने सिर्फ एक दलील दिए देता हूं, यानी सफर के अलावा भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्बानी में हिस्सा जायज है। और ये रिवायत याद रखिए कि इसको कई मुहद्दिसीन ने रिवायत किया है और ये रिवायत बिल्कुल सही है। अब्दुल्ला बिन मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हुमा से रिवायत है, कहते हैं कि नबी ने फरमाया अल बकरतु अन सबआ, गाय बैल सातों की तरफ से, वल जजूरु अन सबआ, ऊंट सात की तरफ से, फिल अदाही उदहिया में। आपको पहले फर्क मालूम करना उदहिया और बुदना में क्या फर्क है, एक लफ्ज है उदहिया और एक है बुदना। उदहिया जो है ये आम मुकीम की कुर्बानी, जो हालत इकामत में है, हजर में है, हाजिर है, उसकी कुर्बानी को उदहिया कहा जाता है, और जो हाजी लोग कुर्बानी देते वो बुदना है, हा? वो बुदना है। तो यहां पर लफ्ज बुदना नहीं आया है, उदहिया अदाही, उदहिया की जमा अदाही है। नबी ने मुतलक तौर पर कहा कि ये अदहा उदहिया ये मुकीम की कुर्बानी है, हालत इकामत में मुसाफिर नहीं है, मुकीम की कुर्बानी। नबी ने फरमाया फिल अदाही, और यहां पर सफर कुछ नहीं, हुदैबिया नहीं है, हज उमरे का सफर नहीं, कोई सफर नहीं है, डायरेक्ट अल्फाज अल बकरतु अन सबा वल जजूरु अन सबा, गाय बैल सातों की तरफ से, ऊंट सातों की तरफ से, फिल अदाही कुर्बानी में, अदाही उदाही उदहिया। इसको शेख अल्बानी ने जामी अस-सही में हदीस नंबर 2890 में, और इसी तरह से तबरानी फिल मौजम औसत में हदीस नंबर 6100
بسپر آٹھ یعنی اٹھائیس میں اور موجم کبیر میں حدیث نمبر 10026 میں ذکر فرمایا ہے. حضرین تو یہ صاف روایت ہے. اب آئیے وہ روایتیں جو قربانی کے تعلق سے اور سفر کے تعلق سے ان کا جائزہ لیتے. اور ایک روایت جس میں ہیں یعنی سات کی طرف سے ہیں اور اس میں سفر کا کوئی ذکر نہیں ہے. امام اس کو عبد البر نے تمہید, ان کی کتاب ہے تمہید, عبد البر نے تمہید میں ذکر کیا. انہوں نے کہا کہ امام احمد بن حنبل نے کہا حدثنا عبد الوہاب فقال حدثنا مجاہد شعبی, شعبی ایک بہت بڑے محدث گزرے, ان کی طرف سے کہا, ان تابعی ہے شعبی, امام شعبی کہتے ہیں, سال تو ابن عمر, میں نے ابن عمر کو سوال کیا, کہا الجزور والبقرۃ تجزی عن سبع, کیا گائے بیل اور اونٹ ساتوں کی طرف سے کافی ہیں؟ ابن عمر نے کہا یا شعبی ولہ سبۃ انفس, کیا ان کی سات جان ہے؟ مطلب ابن عمر شروع میں اس کے قائل نہیں تھے, سات جان ہے کیا بھائی؟ نہیں ہے, تو سات کی طرف سے نہیں ہے. تو اس کے بعد شعبی نے کہا ابن عمر استاد محترم آپ تو ایسی بات کہتے ہو, آپ تو اسے کہتے ہو, آگے جملہ سنیں, فَإِنَّ أَصْحَابَ مُحَمَّدٍ يَزْعُمُونَ أَنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ سَنَّ الْجَزُورَ عَنْ سَبْعَةٍ وَالْبَقَرَ عَنْ سَبْعَةٍ, آپ تو ایسے کہتے ہو لیکن سارے صحابہ, فَإِنَّ أَصْحَابَ رَسُولِ اللَّهِ, سارے صحابہ کا اتفاق ہے, دیکھو سارے صحابہ اکرام تو کہتے ہیں کہ گائے بیل اور اونٹ اونٹنی یہ ساتوں کی طرف سے ہیں, آپ کیوں ایسا کہتے ہو؟ تو سارے صحابہ کا یہ متفقہ فیصلہ تھا اس طرح سے. تو ابن عمر نے کہا قال عمر لرجل اکذالک یا فلان, کیا سارے صحابہ اسے کہتے ہیں؟ اب دیکھو ابن عمر انہوں نے کہا کہ جن سے پوچھا ہاں نعم, قال وما شعرت بذلك, میں تو اسے محسوس نہیں کرتا ہوں, لیکن ابن عمر نے بعد میں رجوع کر لیا. رجوع کرنا ثابت ہے, دیکھو ہاں حق کی طرف رجوع کرنا علماء کی علامت ہوتی ہے. امام احمد نے ذکر کیا, امام شوقانی میں بھی ذکر کیا ہے, وقد روى عن ابن عمر انه كان لا يرى التشريك ثم رجع عن ذلك, شروع میں وہ حصے داری کو جائز نہیں سمجھتے تھے, پھر اس کے بعد وہ رجوع کر لیے ہیں. اللہ اکبر, تو ابن عمر کے رجوع کے بعد کیا ہو گیا یہ مسئلہ؟ سارے صحابہ کا متفقہ فیصلہ ہے, سارے صحابہ کا اجماع ہے کہ سفر نہیں کچھ نہیں ہے, باقاعدہ اس میں جائز ہے, حصہ لینا جائز ہے. اور ایک بات یاد رکھیے, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے اور ترمذی کی صحیح روایت ہے, ان سے پوچھا گیا کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ قال البقرۃ عن سبع, انہوں نے بھی کہا کہ گائے ساتوں کی طرف سے ہیں, کہا کہ فین ولادت, اگر ہم نے گائے خریدا اور گائے اگر جنم دے دے, کہا کہ پیٹ میں رہتے ہوئے تم نے ذبح کر دیا, ماں کو ذبح کرنا بچے کو ذبح کرنے کے برابر ہے, اس پیٹ کے بچے کو کھا لے سکتے ہو, اور اگر زندہ نکل گیا ذبح کرنے کے بعد اس کو بھی ذبح کر دو, ماں کے ساتھ اس کو بھی ذبح کر دو. کہا کہ اگر لنگڑا ہے, کہ اتلا لنگڑا کہ چل نہ پائے اور مذبح تک جا نہیں سکے اس کا درست نہیں, ہاں تھوڑا بہت ہے چل سکتا ہے. تو اس کے بعد کہا مقصود القرن, اگر سنگ ٹوٹی ہوئی, کہا کہ اگر تھوڑا بہت ہے کوئی حرج کی بات نہیں ہے, باقاعدہ یہ دیکھو فتویٰ ہے. اس کے بعد انہوں نے پوری ساری باتیں بتانے کے بعد کہا کہ دیکھو قربانی کے روز اللہ کے رسول ہمیں حکم دیتے تھے, دیگر صحابہ اکرام نے کہا کہ ہم نلبس اجود ما نجد, سب سے بہترین کپڑا پہنے, ونتطیب باجود ما نجد, سب سے بہترین عطر اور خوشبو لگائے, وندحیا باسمن ما نجد, اور سب سے موٹا فربا جانور ہم ذبح کریں. یہ کس میں؟ نددحی, قربانی کے دن, عید کے دن کہا, حاجی کے لیے عید ہے, مسافر کے لیے عید ہے, ہاں سمجھو حدیثوں کو سمجھو, کہا کہ ہم گھر میں ہیں مقیم ہیں مسافر نہیں ہے, البقر عن سبع من البقر عن سبعۃ والجزور عن عشرۃ, کہا کہ دیکھو گائے ساتوں کی طرف سے, اونٹ دس کی طرف سے بھی, سات بھی ہیں دس کی طرف سے بھی ہے. ان سب میں سفر کا کوئی تذکرہ نہیں ہے, سفر کا کوئی تذکرہ نہیں ہے. اور وہ روایتیں جن میں سفر کا تذکرہ ہے, سارے محدثین نے ان روایتوں کے تعلق سے لکھا ہے. امام بخاری نے 16 باب باندھے ہیں قربانی کے چیپٹر میں, امام مسلم تقریباً 20 کے قریب باب باندھے ہیں, امام ابو داؤد بھی باب باندھے 8, ترمذی بھی 8-7 باب باندھے ہیں, اور امام دارقطنی, بیہقی, سارے علماء, سارے محدثین جنہوں نے حدیث کو روایت کیا ہے, سفر والی ساری روایتوں کو انہوں نے قربانی کے مسئلے میں ذکر کیا ہے. تو محدثین نے کیا سمجھا ہے
कि ये सफर के साथ खास नहीं है बल्कि सफर और हजर दोनों में जायज है। तो कुर्बानी में हिस्सा बाकायदा सफर और हजर दोनों में जायज है। मजीद तफसीलात चाहिए, मैंने शेख का हवाला दिया, यूट्यूब में वीडियो मौजूद है, बड़ी तफसील के साथ शेख ने रोशनी डाली है, जज़ाहुल्लाहु खैरा अन्ना। उसके बाद एक मसला आता है, क्या एक हिस्सा सिर्फ एक आदमी की तरफ से है या एक हिस्सा जैसे एक बकरा है बकरे के बराबर है और एक घर वालों की तरफ से है। बाज लोगों का यह कहना है कि एक बकरा सारे घर वालों की तरफ से हो सकता है लेकिन एक हिस्सा एक शेर ये एक फर्द की तरफ से सारे घर वालों की तरफ से नहीं है। यह मफरूजा गलत है, यह सही नहीं है। अब वो कहते हैं कि नबी ने हदीस में फरमाया अन सबा, सात की तरफ से, सात घर वालों की तरफ से कहा। क्या पहली बात तो कयास आप ही कर रहे हो, यह कयास इबादत में दुरुस्त नहीं है। हाँ, अब सबा का मतलब क्या है, आप मुहद्दिसीन के पास जाओ, मुहद्दिसीन के पास, मुहद्दिसीन इमाम नबवी जिन्होंने सही मुस्लिम की शरह रखी है, मशहूर किताब उनकी रियाजुस सालेहीन है, अरबाइन है, वो लिखते हैं शरह मुस्लिम की शरह में यहां पर नबी ने 10 बकरों के बराबर करार दिया है, एक गाय को ऊंट को अद्दला अशरन 10 बकरे के बराबर करार दिया है, 10 बकरों के बराबर करार दिया है। एक साबिया एक आए अल्लाह के रसूल, मैं एक ऊंट जबा करना चाहता हूं, मेरे ऊपर है ये गाय जो भी हो, मैं चाहता हूं कि जरा ज्यादा ये करूं, तो नबी ने कहा कि काम करो 10 तुम उसकी जगह पर 7 बकरे जबा कर दो, फिर एक नहीं ज्यादा देना चाहते हो तो 7। तो यहां पर एक गाय या ऊंट के बदले में नबी ने 10 बकरा करार दिया कि नहीं करार दिया, तो एक हिस्सा एक बकरे के बराबर हुआ कि नहीं हुआ है बाकायदा। और सऊदी स्टैंड कमेटी जो किबारे उलामा की कमेटी है जिसमें शेख बिन बाज और दीगर उलामा किराम, ये सारों का ये फतवा है एक हिस्सा एक बकरे के बराबर है, एक बकरा एक घर वालों की तरफ से है तो एक हिस्सा भी एक घर वालों की तरफ से है। और दीगर मुहद्दिसीन ने भी इसको बाकायदा बाप बात के इस चैप्टर में जिक्र किया, इमाम अहमद बिन हम्बल और दीगर उलामा ने भी इसको जिक्र किया है। तफसीलात के लिए वक्त नाकाफी है हाजरीन। उसके बाद और एक मसला है, वो है क्या कुर्बानी सिर्फ एक ही दिन जायज है, 10 तारीख को ही ईद के दिन ही कुर्बानी है, उसके बाद 11, 12, 13 को कुर्बानी जायज नहीं है? गलत है। जुबैर बिन उतैम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु साबी रसूल है, तिर्मिज़ी की हदीस इब्ने माजा में भी है और सही रिवायत है, शिगलवानी ने सही करार दिया, उन्होंने कुल्लु अय्याम तशरीक दिबहुन, अय्याम तशरीक सारे के सारे ज़बह के अय्याम है, लिहाजा नस से सरी आ जाने के बाद कयास और गेसिंग नहीं चलेगी, सारे अय्याम तशरीक में भी आप ज़बह कर सकते हो, अलबत्ता पहले रोज की कुर्बानी अफजल है, कुर्बानी के दिन की कुर्बानी अफजल है, क्योंकि नबी ने फरमाया कि इस दिन हम नमाज पढ़ेंगे, उसके बाद सबसे पहला काम हम कुर्बानी करेंगे, अल्लाह को यह बहुत महबूब अमल है, कुर्बानी के दिन की कुर्बानी अल्लाह को सबसे महबूब अमल है, तो कुर्बानी के दिन करें यह ज्यादा महबूब है, लेकिन दीगर दिनों में भी किया जा सकता है। हाजरीन, मेरे खुतबे का दूसरा मौजू चंद में बातें बता देता हूं, वह है ईद कुर्बानी के ताल्लुक से। ईद नबी ने फरमाया, मैंने खुद मुसुना के बाद भी आयत हदीस पढ़ी है, नबी ने कहा हर कौम की ईद होती है, इन्ना लिकुल कौमिन ईदन व हादा ईदुना, देखो ये हमारी ईद है, यानी हर कौम की ईद देखो, हमारी ईद देखो, हमारी ईद बेमिसाल है, हमारी ईद एक नमूना वाली ईद होनी चाहिए, हमारी ईद में किसी को तकलीफ नहीं देना है, हमारी ईद में अल्लाह को खुश करना, अल्लाह के बंदों के हक अदा करना चाहिए। याद रखिए मेरे भाइयों, में आपको ये पैगाम दूंगा, जानवर के गले में छुरी चलाने से पहले अपने अना पे छुरी चलाया करें, अपने गुरूर और तकब्बुर को छुरी चलाया करें। और ना यही कुर्बानी में याद रखो, इब्राहिम के जमाने में नमरूद ने गुरूर और तकब्बुर दिखाया था, अना रब्बुकुमुल आला का नारा लगाया था, और याद रखो इससे पहले कि आप गुरूर पिंदार और निखवत में रहें, आप अपने भाई सगे भाई से बातचीत नहीं है, आप गैर को गोश देंगे, अपने भाई बहन के साथ आपके ताल्लुकात नहीं है, आपका करीबी पड़ोसी जिसका हक है आप उसके साथ आपके ताल्लुकात नहीं है। याद रखो अपने आना, मैं क्यों आगे बढ़ के जाऊं,
आगे बढ़ के जो सलाम करे नबी ने फरमाया सबसे बेहतर है, आप हक पर होते हुए आगे बढ़ो, अल्लाह तबरक तआला आपको अजर अजीम से नवाजेगा। याद रखिए ऐसा नहीं है कि कोई आगे बढ़ा तो वो झुक गया, वो हार गया, अल्लाह ताला बेहतर जानता है। इसलिए सबसे पहले अपने अना को ज़बह करो, उसके बाद जानवर के ज़बह गले में छुरी चलाया करो। और ईद के दिन ख्वातीन से गुजारिश है कि बेपर्दगी बेहयाई और यानी से परहेज गुरेज करें, गलाजतों को गंदगियों को यहां वहां फेंकने से परहेज गुरेज करें, और दीगर मजाहिब के लोगों को मजहबी ठेस ना पहुंचाएं, बल्कि हमें और आपको चाहिए एहतियात और इत्मीनान के साथ हर चीज को अंजाम दिया करें। और कुर्बानी का गोश्त क्या गैर मुस्लिम को दिया जा सकता है? बिल्कुल कुर्बानी का गोश्त गैर मुस्लिम को दिया जा सकता है, जो देने से नाराज नहीं होगा और कोई कार्रवाई नहीं, बल्कि उनको देना चाहिए, दे सकते हैं। एक बात मैं आपको बबांगे दोहल कहता हूं, पहली बात, जो जिन जानवरों पर पाबंदी है आप उन पे जाके खामा खामे अपने कानून को हाथ में लेना, आ बैल मुझे मार नहीं करना है। और उसके बाद कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ हमदर्दी में इसे आगे बढ़ जाते हैं कि जो जानवर जायज नहीं है अगर उन्होंने कहीं से कुछ कर लिया है, बहरहाल क्या है, जो रखवाले हैं और जो ये करते हैं चौकीदारी करते हैं वही चोरी का काम भी करते हैं। याद रखो अगर कुछ कर रहे हैं हम तो कहेंगे मत करो, लेकिन अगर ऐसा है फिर क्या करते हैं, हुकूमत के कारिंदे बीबीएमपी के कारिंदे आते हैं तो क्या करते हैं, उनको देते हैं गिफ्ट के तौर पर, ये लो। उसके बाद फिर हड्डियों को, याद रखो ये लोग जायजा लेते हैं, कौन से घर में क्या हड्डी निकली है जरा बताओ, हाँ आप कहां हो। इसीलिए फिर उसके बाद कहा इस घर में गैर कानूनी जो जानवर है उसकी हड्डियां आई है, उसका गोश्त आया है। इसीलिए मेरे भाइयों एहतियात करो, परहेज करो, वरना मुश्किलात में तो घिर सकते हो। कोशिश करो कि जहां तक हो सके हम सही तरीके से जाए, गलत कदम ना उठाएं। तो ये कुर्बानी और कुर्बानी के ईद के ताल्लुक से बातें थी। ईद की नमाज के बाद कब्रिस्तान की जियारत, ईद की नमाज से ईदगाह से सीधा कब्रिस्तान जाना, ज्यारत करना, ये सहाबा इकराम से सलफ सालीन से साबित नहीं है, क्योंकि इबादत के वक्त भी अल्लाह ताला मुतय्यन करता है और ये ज्यारत एक इबादत की तरह है। लिहाजा ईद के दिन ये वक्त आप मुतय्यन कर रहे हो शरीयत में नहीं है, आम है तो आम हालत में जाए, खास हालत के लिए खास दलील चाहिए नहीं है। इन चीजों से परहेज गुरेज करें। दुआ कीजिए रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको ईद कुर्बानी को सुन्नत रसूल के मुताबिक अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबरक ताला सारे लोगों को हैसियत और इस्तेआत अता फरमाए। और आपसे एक मैं दर्दमंदाना अपील और गुजारिश करूंगा, हर साल करता हूं, आप कुर्बानी करते हो कुर्बानी के गोश्त, सबसे पहले अपने अड़ोस पड़ोस में जान पहचान में जो गरीब हैं कुर्बानी नहीं कर सकते हैं उनके घर को अपने घर से पहले उन्हें पहुंचाया करो, क्योंकि वो भी इंसान है, उसके दिल में भी दिल है, उसके जिस्म पे खून है, वो भी सोचता है कि भाई आज कुर्बानी के दिन मैं जाके गोश्त के दुकान में ठहरूं तो लोग कहेंगे इसके घर में कुर्बानी नहीं हुई है, उसको भी गैरत आती है, उसकी भी इज्जत का सवाल है। आप उसको उस दिन बेनियाज रखो, खुश होगा, दिल से दुआ देगा। और उससे बढ़ के मैं आपको बहुत बड़ी बात कहने जा रहा हूं, अगर अल्लाह ताला ने आपको हैसियत दी है, अल्लाह और दे इस्तेआत दी, अल्लाह और दे, आप एक से जायद कुर्बानियां करते हो, आप एक बकरा एक गरीब के घर में पहुंचा दिया करो, अल्लाह अकबर, गरीब का दिल बाग बाग हो जाएगा। गरीब का बच्चा भी पूछता है अब्बू जान हमारे घर में बकरा नहीं आएगा, गरीब का दिल पाश पाश हो जाता है, उसको क्या पता है कि गुर्बत क्या है, माल क्या है, दौलत क्या, बच्चा को क्या पता है हमारे घर में बकरा नहीं आएगा, हम बकरे से नहीं खेलेंगे, बाप का दिल क्या होता होगा, याद रखो। इसलिए अगर आप करोगे एक एक साल में एक एक गरीब, अल्लाह अकबर, आपको अल्लाह ने हैसियत दी है, आप अनजाने में गरीब के घर में बकरा ही पहुंचा दिया करो, अल्लाह और बरकत देगा, दिल से दुआ देगा, दिल से दुआ देगा। याद रखो ये नहीं कि दुआ की दरखास्त, ऐसा काम कर जाओ लोग याद कर करके आपको दुआएं दे। तो इन बातों का ख्याल रखें। और ईद कुर्बानी भी ईद है, जैसे रमजान में हम किट्स तकसीम करते हैं कि ये ईद नहीं है, इसमें भी करना चाहिए, इसमें भी किया करो, ताकि गरीब लोगों को इत्मीनान और सुकून की ईद मिले।
अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हमें और आपको सबको कहने से सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। इलाल आलमीन सारे मुसलमानों ने इस्लाम मुसलमानों ने आलम को और मुसलमानों ने हिंद को इत्मीनान और सुकून की ईद नसीब फरमा। फसादियों के फसाद से, फितनों के फितने से, हासिदीन के हसद से, दुश्मनों के दुश्मनियों से अल्लाह ताला महफूज रख। अल्लाह तबरक ताला सारे मुसलमानों की इबादतों को, रियाजतों को, शिक्र अज़कार को और कुर्बानियों को, ईदों को, हाजियों की इबादतों को, रियाजतों को, मनसा मनासिक को और उनके दुआओं को कबूल फरमा। इलाल आलमीन हम सब मुसलमानों को नेक बना, एक बना, इत्मीनान सुकून की ईद नसीब फरमा। जो कुछ मांगने से रह गया अल्लाह अपनी शान से नवाज देना। जब तक दुनिया में रखना ईमान अमान के साथ रखना, खातिमा बिल खैर फरमाना, कब्र के सवालत में साबित कदमी अता फरमा के जन्नतुल फिरदौस का आला इल्लीगी में नबी की शफात और रफाकत के साथ जगह नसीब फरमाना। आमीन वाखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।